हेलो दोस्तों, तो चलिए आज आप लोगों को नई वीडियो नई ट्रिक के साथ आज आप लोगों को मोटर फिटिंग कैसे किया जाता है उसके बारे में आप लोगों को दिखाते हैं। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, हमने न्यू वायरिंग जो कि लेके आप लोगों को दिखा रहे हैं कैसे फिट किया जाता है। दोस्तों, हम तो रॉड की सहायता से ठोक रहे हैं। अगर आपके पास उस साइज का पाइप हो तो और अति उत्तम है। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, ये शाफ्ट जब 0-0 बैठ जाए तो समझ लीजिए कि वायरिंग आपकी सही है। तो आगे आप लोगों के लिए चलते हैं और दिखाते हैं कि देखिए ये जो है वायरिंग की फिटिंग और मोटर की फिटिंग कैसे करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे सर्वप्रथम जो कि क्लीनिंग अति उत्तम है। और जैसा कि हमने आपको दिखाया, ये रिंग होता है एडजस्टिंग रिंग, और एडजस्टिंग रिंग को बहुत ही सावधानी से लगाया जाता है ताकि वायरिंग के अंदर जो भी या शाफ्ट के अंदर थोड़ा बहुत डिस्टेंस हो उसको कवर करता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने एडजस्टिंग स्प्रिंग को डाल दिया है और हमारा वायरिंग कवर ठोक के रेडी कर दिया है। अब देखिए इसका जो है दोस्तों स्ट्रेचर है, उसकी क्लीनिंग करके और उसको फिट करते हैं। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि लगभग हमारा स्ट्रेचर फिटिंग हो चुका है। और इसको दोस्तों बड़ी सावधानी से लगाना है, क्योंकि अगर थोड़ा भी रोटर में अगर टच कर गया और कॉयल अगर कट गई तो फिर ये जो बेंडिंग होती है वो शॉर्ट हो जाएगी और मोटर अपना ख़राब हो जाएगा। और तो पीछे वाला जो है, जैसा कि आप देख रहे हैं कि रॉड को हमने सही तरीके से होल के साइज को मिला दिया है। अब रह गया आगे की साइज का। तो आगे वाला जो है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको भी उसी तरीके से क्लीनिंग करना है। और क्लीनिंग करने के बाद दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको भी उसी तरीके से फिट कर देना है। इसका भी होल जो है दोस्तों मिला के ही फिट करना है। और इसकी सील भी देखना होता है कि सील हमारा कैसा है। तो हमने धीरे धीरे जो है इसको, जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत सावधानी से बॉडी न टूटे। अगर बॉडी टूट गई तो मोटर की जो है आयु ख़त्म हो जाती है या मोटर ख़राब हो गई। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा बॉडी का बोल्ट है, उसको लगा रहे हैं। अगर इसको दोस्तों सावधानी है देखना है कि हमारा जो होल होता है वो प्रॉपर मिलना चाहिए, नहीं तो ये बोल्ट नहीं लगेगा। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि बोल्ट हमारा फंस चुका है। और इसको जो है एल्की की सहायता से भी कर सकते हैं, मगर हमारे पास टूल्स जो है एल्की टूल्स है, तो उसकी सहायता से हम इसको कसेंगे जिससे कि कोई दिक्कत ना आने पाए। कि अब इसको सावधानी से तीनों बोल्ट बराबर मात्रा में टाइट करना है। अगर थोड़ा अप डाउन अगर बोल्ट को टाइट करेंगे तो जो होता है बॉडी टेढ़ी हो जाती है और रोटर जो है सही तरीके से नहीं घूमता है, जिससे कि भी एम्पियर या लोड में भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं आप, तो हमारा जो है कि बॉडी टाइट हो चुका है और रोटर एकदम फ्री घूम रहा है। अब इसी तरीके से दोस्तों पिछला जो बैक वाला कवर था उसको भी टाइट करना है, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है।
तो दोस्तों ये बोल्ट अभी हमारा नहीं सही तरीके से मिल रहा है, तो इसको हम थोड़ा हथौड़ी की सहायता से, हैमर की सहायता से थोड़ा एडजस्ट करेंगे, इससे कि ये पूरी तरीके से मिल जाए। तो दोस्तों अब देखिए मिल चुका है, और चारों बोल्ट लगा के उस तरीके से हम टाइट कर देंगे। तो जैसा कि आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपकी मोटर कभी जाम होती है या आवाज़ करती है या बैरिंग से आवाज़ आता है, तो इसी तरीके से दोस्तों बैरिंग मोटर को खोलना है और बैरिंग का नंबर देखना है। बैरिंग का नंबर देखने के बाद दोस्तों उसको मार्केट से उसी साइज़ का बैरिंग ले आना है, और उसको जैसा कि हमने आपको दिखाया कि फिटिंग कैसे करते हैं, तो फिटिंग उसी तरीके से कर देना है। तो दोस्तों अब रह गई हमारी पंखी। पंखी ज़रूरी होता है, पंखी अगर आप नहीं लगाएंगे तो मोटर को हवा नहीं मिलेगी और मोटर गर्म होगी, और गर्म होगी तो हीट होगी। हीट होने के बाद में दोस्तों मोटर जल सकती है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर करना न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।